क्या हाल है? ठीक हो? मैं हूं अब्दुल समद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अब्दुल समद 01। दोस्तों आज शहरों में थर के इलाके में निकल आए हैं। आज हमारे पास एक मोटर बाइक है और यहाँ की सैर करते हैं और आप लोगों को भी सैर करवाते हैं। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये थर का इलाका है, सहरा है, चोलिस्तान है, मतलब मैदानी इलाके हैं, रेत ही रेत है। तो यहाँ पर मैं मोटर बाइक ले आया हूँ, यहाँ पर एंजॉय कर रहे हैं, मौज मस्ती कर रहे हैं और आप लोगों को भी दिखा रहे हैं। ये एक किस्म का जैसे कि कहा जाता है ना, वो आप लोगों ने अक्सर देखा होगा थर जीप रैली जैसा कि होती है ना, वैसे ही इस वक्त यहाँ पर माहौल है, समा है। तो आए आप लोगों को सैर करवाते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलें। ये थी हमारी वीडियो थर के इलाके की। हमने सैर किया है, घूमे फिरे हैं, बाइक को भी घुमाया है, आप लोगों ने भी देखा है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो विलेज लाइफस्टाइल, विलेज जो गांव के रस्म व रिवाज होते हैं, इस तरह की वीडियो मैं बनाता रहता हूँ। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।